नाज़रीन, पंजाब डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानिब से एक अहम तरीन नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि 7 जुलाई के बाद पंजाब के अंदर जितने भी बड़े दरिया हैं उनमें सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है और पानी की सतह बहुत ज़्यादा बुलंद हो सकती है। इस हवाले से पिछली वीडियो में आपको NDMA की जो रिपोर्ट थी उसके हवाले से आगाह किया था और NDMA ने भी यही खदशा जाहिर किया है कि 6 जुलाई से जो ताकतवर स्पेल मानसून का पाकिस्तान में दाखिल होने जा रहा है उसकी वजह से दरियाओं के अपर कैचमेंट्स में तूफ़ानी बारिशें होंगी, जिसकी वजह से तमाम दरिया सैलाबी सूरत हाल पैदा कर सकते हैं। और अब PDMA की जानिब से पंजाब के बड़े दरियाओं में सैलाब के खदशे का अलर्ट जारी कर दिया गया है और ये अलर्ट इस वक्त आपकी स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। PDMA ने